একশো দিন ব্যাপী যুব আপদা প্রশিক্ষণ শিবিরের সূচনা করা হয়েছে আগরতলার শহীদ ভগত সিং যুব আবাসে বুধবার পনেরো ত্রিপুরা বিএন এনসিসি ব্যাটালিয়ন আগরতলার উদ্যোগে 10 দিন ব্যাপী যুব আপদা মিত্র প্রশিক্ষণ শিবিরের সূচনা করা হয়েছে শহীদ ভগৎ সিং যুব আবাসে দুর্যোগ সহনশীলতার জন্য যুব সমাজের ক্ষমতায়ন শীর্ষক এই প্রশিক্ষণ শিবিরে সারা রাজ্য থেকে প্রায় সাড়ে চারশোর মতো ক্যাডেট অংশগ্রহণ করেছে মূলত এটি দ্বিতীয় ব্যাচের প্রশিক্ষণ শিবির যেখানে এনসিসি ক্যাডেটদের প্রাক ट्रेनिंग पहले हो चुका था, और त्रिपुरा एनसीसी के, के लिए है। ये कैंप थर्ड से लेके नवंबर तक के बीच में है और इस कैंप में जो इस कैंप का मोटो है वो ये है कि हम एनसीडेट को डिजास्टर मैनेजमेंट और कम्युनिटी बिल्डिंग के लिए ट्रेन करें ताकि किसी भी डिज़ास्टर मैनेजमेंट में ये जो एन सी कैडेट्स हैं ये फर्स्ट रिस्पोंडर के तौर पर काम कर सकें आपको पता है कि त्रिपुरा स्टेट नेचुरल डिज़ास्टर स्पेशली फ्लड्स से प्रोन है हमने 2024 में देखा है तो ये एक एन का इनिशिएटिव है जिसके थ्रू एन सी सी जहाँ पर भी हैं वो इस तरह ट्रेंड होते हैं उनके पास इमरजेंसी किट होता है ताकि वो जो रेस्क्यू टेक्निक्स हैं फर्स्ट एड हैं और बाकी इमरजेंसी सर्विसेज हैं जब तक कि मेन सहायता ना पहुंचे वो फर्स्ट रेस्पोंडर हो लोगों की जान बचा सके कितने दिन चलेंगे ये टोटल 10 दिन का कैंप है थर्ड से लेकर ट्वेल्थ नवंबर तक कितने स्टूडेंट पार्टिसिपेट किए हैं सो इसमें तकरीबन हमारे साढ़े 450 स्टूडेंट्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं ये इनका बैच 2 है इनका बैच 1 पहले हो चुका है है ये जी

আপনারা শুনলেন সংশ্লিষ্টের পক্ষ থেকে বক্তব্য প্রাকৃতিক বিপর্যয়ে মোকাবিলা কিভাবে করবে এই যুব সমাজ তার জন্য এই প্রশিক্ষণ শিবির এবং এই প্রশিক্ষণ শিবিরে সারা রাজ্য থেকে প্রায় সাড়ে চারশোর মতো ক্যাডেট অংশগ্রহণ করেছে সংবাদ এখনকার মতো এই পর্যন্তই পরবর্তী আপডেট দেখার জন্য অবশ্যই নজর রাখুন নিউজ ফ্যান কার্ডের পর্দায় নমস্কার